কেন্দ্রীয় বাহিনী নিরাপত্তার ঘেরাটোপে ন্যাশনাল লাইব্রেরিতে প্রথমবার প্রদর্শিত হল বিবেক অগ্নিহোত্রী দ্য বেঙ্গল ফাইলস খোলা হাওয়া নামে একটি এনজিও তরফে এই প্রদর্শনীর আয়োজন করা হয়েছিল যাদের কাছে পাস ছিল তারাই সিনেমা দেখতে এসেছিলেন একাধিক বিজেপি নেতা নেত্রীও সিনেমা দেখতে এসেছিলেন প্রদর্শনীতে উপস্থিত ছিলেন বেঙ্গল ফাইলসের পরিচালক বিবেক অগ্নিহোত্রী অভিনেত্রী পল্লবী জোশী গত ষোলোই অগস্ট দ্য বেঙ্গল ফাইলস এর ট্রেলার লঞ্চ নিয়ে বেসরকারি হোটেলে তুল কালাম হয় ট্রেলার চালানো হলে তা বন্ধ করে দেওয়া হয় মাইকের কানেকশন কেটে নেবার মতো ঘটনা ঘটে এমনটাই অভিযোগ করেছিলেন পরিচালক বিবেক অগ্নিহোত্রী आज ये फिल्म यहाँ पे दिखा दिखाई जा रही है नेशनल लाइब्रेरी में लेकिन बहुत दुख की भी बात है बाहर सिक्योरिटी सेंट्रल एजेंसी को बढ़ाना पड़ रहा है यानी बंगाल फाइल्स बंगाल की फिल्म है और कलकत्ता में ही खड़े होकर जो बंगाल की राजधानी है वहाँ पे वही के लोगों को देखने के लिए इसको रोका जा रहा है ये भी बहुत दुखी बात सिनेमा के मेरिट्स और डिमेरिट्स की बात हम आज तक कर ही नहीं पाए क्योंकि हमें सिर्फ यही पूछा गया कि आपकी फिल्म ये है क्या आपकी फिल्म वो है क्या मुझे बहुत दुख हो रहा है इस बात का एक सिनेमा है सिनेमा को सिनेमा की तरह देखना चाहिए उसी की तरह ग्रहण करना चाहिए सिनेमा से बहुत ज्यादा क्रांति आ सकती है सिनेमा से एक बहुत अलग तो लेवल का एक्सपोजर मिल सकता है सोसाइटी को एक आईना दिखाने का काम हमेशा से रहा करता आ रहा है तो उसमें इतना सब लोगों को क्यों आश्चर्य हो रहे हैं और क्यों इस तरह के सवाल हमसे पूछे जा रहे हैं